हेलो गाइज, माय नेम इज अमित और वेलकम टू माय फर्स्ट ब्लॉग। और आज हम लोग जाने वाले हैं चिंचोली या चिंचोटी, गूगल पे देख गूगल पे। और ये मेरा दोस्त है। आज उनके लिए मेरा एक दिन के लिए रूममेट बना है। मैं वैसे इस घर में सुनसान रहता हूँ। रात को भूतिए वाली फीलिंग नहीं आती है। फीलिंग आती है, बाकी बहुत सारी आती है, लेकिन भूत वाली टाइप की तो अभी तक नहीं आई है। बाय द वे, आज हम लोग जाने वाले हैं चिंचोली और हमारी तैयारी ऑलमोस्ट हो चुकी है। ऐसा आप देख सकते हैं कि हमारा ट्राइपॉड ये रहा, मेरा बैग ये रहा और मेरे दोस्त का बैग यहाँ पे। तो क्या बोलूँ, चलते हैं। ओके, तब हम लोग आ चुके हैं कांदीवली स्टेशन पे। यहाँ से आप जाएंगे नरासोपारा की तरफ और फिर मैं मिलता हूँ अपने दोस्तों से। मेरा जो दोस्त था वो लोग मैं ट्राइपॉड गुम कर दिया, जिससे वो लोग ट्राइपॉड लेने गए हैं वापस से। और देखते हैं पूरा ये रहा मार्केट, यहाँ स्टेशन के पास का जो मार्केट होता है, लोकल मार्केट। अभी हम लोग ट्रेन पकड़ चुके हैं और जा रहे हैं नरासोपारा की तरफ। ओके, तो हम लोग आज पहुंच चुके हैं वसई में। वैसे से हम लोग कोई बस पकड़ेंगे नहीं तो ऑटो जो भी होता देखेंगे। वैसे नज़ारा तो बाकी बहुत खूबसूरत था। जैसा कि आप देख सकते हैं बारिश हो चुकी है और ये मेरा एक टीम मेंबर वहाँ पे है उस साइड। वसई में है, वसई रोड में हम लोग चिंचोटी के लिए बस पकड़ने जा रहे हैं और हमारा बस कुछ ऐसा दिखता है। चिंचोटी पहुंच चुके हैं और मेरा उस साइड चिंचोटी है। हम लोग वी आर ऑन वे। हम लोग सुबह से कुछ नहीं खाया, सुबह में ही हम लोग निकल गए थे खाली पेट। तो हमारे टीममेट्स को भी बहुत भूख लगी हुई है, तो वो लोग भी थोड़ी देर नाश्ता करने के लिए यहाँ पे रुके हैं अभी। और इसके बाद चलते हैं अभी हम लोग चिंचोटी।
चिंचोटी आ चुके हैं। मेरी हालत तो पूरी तरह ख़राब हो चुकी है, क्या बताऊँ, यहाँ मच्छर वगैरह और कीड़े मकोड़े बहुत सारे थे। और मैं आपको नज़ारा दिखाता हूँ चिंचोटी का कैसा है, मतलब वाटरफॉल कितना अच्छा सुंदर दिखता है। मतलब क्या बताऊँ, इसके रास्ते इतने मज़ेदार थे ना, इतने मज़ेदार थे कि मैं कुछ बता नहीं सकता। मतलब जैसा कैमरा मैंने रिकॉर्ड किया है उससे 10 गुना ज़्यादा यहाँ का रास्ता बहुत खूबसूरत है। मेरी टीममेट्स वहाँ है, देख सकते हैं आप। तो चलो शुरू करते हैं यहाँ का। नहा के तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ गया, क्या बताओ। चिंचोटी रियली बहुत खूबसूरत झरना है, जिसको मतलब कैमरे मैंने रिकॉर्ड किया है, मगर जितनी खूबसूरती आँख से देखने में और वहाँ से रहने में ना, जितना मज़ा आया उतना देख के तो मज़ा नहीं आता। तो मैं पक्का कहूँगा कि आप लोग अगर मुंबई में कभी आते हो तो चिंचोटी ज़रूर आओ। और अभी चूँकि बारिश का मौसम है तो और ज़्यादा मज़ा आता है। मतलब देखियो यार, रास्ते से पूरे रास्ते बड़ी झरना झरना रहता है, और क्या बोलूँ यार, मज़ा आ गया। तो सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग। और अभी हम लोग घर निकल रहे हैं, और बाकी डिस्क्रिप्शन में आप पढ़ लेना। बाय।